चतुर पक्षी की कहानी। पंचतंत्र की कहानी। किसी जंगल में एक विशाल पेड़ था जिसमें कई पक्षी रहते थे। उन्हीं में से एक थी एक छोटी और चतुर चिड़िया। वह बहुत समझदार थी और हमेशा सतर्क रहती थी। एक दिन जंगल में एक बहेलिया आया। उसने पक्षियों को पकड़ने के लिए पेड़ के नीचे जाल बिछाया और उसमें दाना डाल दिया। जब पक्षियों ने दाना देखा तो वे उत्साह में आ गए और बिना सोचे समझे जाल में फंस गए। लेकिन चतुर चिड़िया ने खतरे को भांप लिया और पेड़ की डाल पर ही बैठी रही। फंसे हुए पक्षियों ने उससे मदद की गुहार लगाई। चिड़िया ने उन्हें एक साथ मिलकर जोर से उड़ने की सलाह दी। सभी पक्षियों ने मिलकर एक साथ पंख फड़फड़ाए और जाल को लेकर उड़ गए। पहेलिया उन्हें रोक नहीं पाया। थोड़ी दूर जाकर वे एक चूहे के बिल के पास उतरे और उससे सहायता मांगी। चूहे ने अपनी तेदांतों से जाल काट दिया और सभी पक्षी आजाद हो गए। सीख। इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि बुद्धिमानी और एकता से बड़ी समस्या का समाधान किया जा सकता है। और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।